गया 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 आ गया। खानू टीवी के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, जो ये वीडियो देख रहे हैं वो किसी दरिया या समुद्र की नहीं है बल्कि कराची शहर की है जो दरिया बना हुआ है। आप देख सकते हैं कि किस तरह ये कंटेनर्स पानी में बह रहे हैं। दिन ब दिन कराची वालों की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। इस सैलाब ने बहुत सारे घर बहा दिए हैं, बहुत से लोगों की मौत हो चुकी है। अल्लाह ताला कराची वालों पर रहम फरमाए। तमाम दोस्तों से अपील करता हूं कि कराची वालों के लिए खुसूसन दुआ करें, इस मुसीबत से निकल सके। नाजरीन, जाते जाते हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। आपके 2 सेकंड लगेंगे सब्सक्राइब करने में। वीडियो देखने का शुक्रिया।